नमस्कार दोस्तों, स्वस्थ जीवन मंत्र यूट्यूब चैनल में एक बार फिर से आपका स्वागत करता हूँ। सर्दी जुकाम अभी के समय में किसी को भी बेचैन करने के लिए काफ़ी होता है। इसके कारण बलगम की समस्या भी देखने को मिलती है। वहीं बदलते मौसम में कई बार छाती व गले में कफ जमा जाता है। बलगम की वजह से गले व छाती में कुछ जमा जमा महसूस होता है। इस वजह से कई लोगों को सांस लेने में भी परेशानी हो जाती है। अगर लोगों को लंबे समय तक छाती में कफ जमा रहता है तो इससे उनके फेफड़े में संक्रमण व सूजन की शिकायत हो सकती है। ऐसे में आइए आपको दिखाते हैं घरेलू और आयुर्वेदिक उपचार जो कफ को खींच के बाहर निकाल देगा। अगर गले में या नाक में या फिर फेफड़ों में कफ अटका हुआ है तो इसे बहुत आसानी से दूर कर देगा। इस देसी उपचार में आपको पहली चीज़ लेनी है काली मिर्च। 4 से 5 दाने काली मिर्च का ले लीजिए। सीने में जमे कफ को दूर करने में काली मिर्च का सेवन लाभकारी साबित होता है। इसमें मौजूद तत्व गले में खराश और सर्दी जुकाम की परेशानी भी दूर कर देता है। 4 से 5 दाने काली मिर्च का लेकर इसे कूट कर इसका चूरा बना लें और उसमें 2 चम्मच देसी शहद मिलाइए। देसी शहद के बाद आधा चम्मच या 1 चम्मच जितना हल्दी का पाउडर मिला दें। इन तीनों चीज़ों को अच्छी तरह से अपने उंगली की मदद से मिक्स कर दें और इसे रात को ढक के रख दें। सुबह उठकर इस मिश्रण को अपनी उंगली से चाट कर इसका सेवन कीजिए। तो 4 से 5 दिन ऐसा उपचार करने से आपके गले में और नाक में कहीं भी कफ जमा हो, सीने में कफ जमा हो तो यह नुस्खा कफ को अच्छी तरह से निकाल देगा और कफ की समस्या से आप हमेशा के लिए निजात पा सकते हैं। इसके साथ ही आप नाक और गले की खराश से भी निजात पा सकते हैं और आपके गले की सूजन हो तो सूजन भी दूर हो जाएगी। तो दोस्तों, यह था आज का इलाज। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें। धन्यवाद।